नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल में अगर आप नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें साथ ही आइकोन बेल भी प्रेस कर दीजिए आज हम बात करेंगे विलियम बटलर इट्स की एक पोएम जिसका नाम है दा लेक और लेक आईल ओफ इंस्परी जिसमें पोएट ने बात की है दो लाइफ के कंपेर करके एक लाइफ की बात करें तो सिटी लाइफ जो बिलकुल डल, ग्रे और बोरिंग लाइफ है जबकि एक दूसरी लाइफ है कंट्री साइट, गाओं की लाइफ जो कैसी होती है ब्यूटी, चाम से रिलेटेड और पोएट जो है वो बहुत रेडी है कि वहाँ जाने के लिए मतलब वो चाहते हैं कि लेक आईल आफ इंसफ्री जो एक लेक आईलेंड है वहाँ पर जाके रहें तो उनकी इच्छा है और वो किस तरह से उसको याद करते हैं या प्लान करते हैं वो हम सीखेंगे तो सबसे पहले स्टेंजा फरस्ट कुछ हाड़ वर्ट से वो देख लेते हैं जैसे आईलेंड मतलब उठना इंसफ्री एक आईलेंड है लेक में जो अभी हमने देखा था फ्रंट में उसकी जो फिक वैटल्स का मतलब होता है जनरली हम ब्रांचिस या वुड्स का यूज करके जो फैंसिस बनाते हैं बॉल बनाते हैं वो बीन रोज का मतलब रोज बीन प्लानेट प्लांट जो होता है उसकी हाइव मतलब हनी कॉंब बी जो बज करती हैं उसका साउंड और ग्लेड का मतलब होता है एक ओपन स्पेस फॉरेस्ट में तो हम फ्रस्ट लाइन से देख सकते हैं कि पोईट किस तरह से गो वर्ड को दो बार का है डेटर माइन है कि वो लेक आईल ओफ इंस्प्री में जाना चाहता है और वो कहता है कि एक दिन मैं उठूंगा और इंस्प्री चला जाओंगा उस आइलेंड बे जहां पर वो एक स्मॉल हाउस बनाएगा किस चीज का क्ले का और वेटल मतलब फैंस बनाएगा बह जो है उसमें रहेंगी हाइव में और बजिंग साउंड करेंगी जो साउंड उसको अच्छा लगता है उसके अलाबा पोईट यहां यह चीज भी मेंशन कर रहा है कि वो वहां अकेला रहेगा नेचुरल ब्यूटी में आईलेंड के बीच में पीसफुली अब बात करते हैं स्टेंजा टू की और आई सेल हैव सम पीस देर फोर पीस कम्स ड्रोपिंग स्लो ड्रोपिंग फ्रॉपिंग का मतलब होता फॉल गिरना वील्स मतलब कुछ कवर है मिस्टी जो अट्मोस्पियर होता है उसकी बात यहां की है क्रिकेट हम जानते एक इंसेक्ट है औल गिमर मतलब साइनिंग और लिनेट जो है वो एक छोटा सा स्मॉल बर्ड होता है ब्राउन और ग्रे कलर का तो देखे इसमें भी फरस्ट लाइन में हम देख सकते हैं पीस की बात की गई जो बता रहा है कि वो जाना चाहते हैं अपन जैसे मॉर्निंग में जो संग जब स्काई में आता है तो उसके साथ में क्या होते हैं डार्कनेस का जो वील होती है परदा होती है वो भी अपने आप गायव हो जाती है उसकी अलाबा वोले morning में ही cricket के sound सुनाई देते हैं दोपहर में sky जो है वो purple color का होता है या midnight की बात करें तो जो sky है वो sign करता है और evening की भी बात की गई है कि जहाँ पर वो linnet जो bird है उसके जब वो wing को flatter करेगा flap करेगा तो flap की वो sound आएगी वो भी sound को सुनाई देता है तो किस तरह से यहाँ natural atmosphere को describe किया है poet ने अब देखते है stanza third I will arise and go now for always night and day I hear the lake water lapping with low sounds by the shore while I stand on the roadway or the pavements gray I hear it in the deep heart's core देखिए कुछ word अगर हम बात करें lapping lapping का मतलब होता है कि shore मतलब किनारे जहाँ island है वो उसके किनारे जब पानी टकराता है उसका sound low यानि soft pavements gray का मतलब होता है dull जो रास्ते होते हैं gray फुट बात उसकी बात है और deep heart score का मतलब है deep in heart तो इन lines में भी हम देख सकते हैं कि poetic resolution लेता है कि वो अब ready होगा और insfree अभी जाएगा वो decide क्यों करता है क्योंकि उसके mind में वो दिन रात सिर्फ एक ही sound सुनता है low और soft sound जो है वो water की जब किनारे जो पानी की जो आवाज आती है जब किनारे से टकराता है पानी वो अभी भी हमेशा महसूस करता है city में रहते हुए भी उस sound को वो सुनता है और यही वज़ा है कि इस lake के sound ने उसके उपर एक deep effect छोड़ रखा है poet के दिल में और यही वज़ा है कि poet हर हाल में वहाँ अपनी city life को छोड़ के lake island में जाना चाहते हैं जहां वो अपनी life को peacefully जी सके हैं इसके अलाबा यहां कुछ poetic device यूज हुए है जैसे alliteration है visual imagery भी हम देख सकते हैं जब हम इसको explain करते हैं था हम वो atmosphere देख सकते हैं metaphor भी यूज हुआ है onomatopia भी यूज हुआ है और repetition भी हमें देखने को मिलता है तो यह थी कहानी यह थी summary इस poem की I hope आपको पसंद आई होगी thanks for watching this video ज्यादा से ज्यादा students को share करें और साथी channel को subscribe करें और icon bell जरूर प्रेस करें जिससे आपको आने वाली सभी videos मिलती रहें thank you so much